हेलो फ्रेंड्स, आई एम डॉक्टर आरती एंड आई एम एन होम्योपैथिक फिजिशियन। आज मैं आपको वेट कफ की मेडिसिन कुछ बताऊंगी। ये 8-9 मेडिसिन जो वेट कफ की हैं, यानी गीली खांसी जिसे कह सकते हैं, जिस खांसी में कुछ ना कुछ ज़रूर बलगम निकलता है। तो उसमें से पहली मेडिसिन है नेट्रम का। खांसी होगी, गीली खांसी होगी और उसका जो एक्सपेक्टोरेशन होता है, यानी जो बलगम होता है, वो थोड़ा सा ग्रीनिश है। अगर उसका बलगम, तो नेट्रम कार बहुत सूट करती है। आपको नेट्रम कार 30 मिनट ली है, दिन में 4 से 5 बार दो बूंद दीजिए 5 दिन तक। जैसे थोड़ा आराम मिलने लगेगा, उसको डोज को अपने आप कम कर दिए, दिन में 3 बार और फिर 2 बार। फिर ख़त्म, खांसी आपकी ठीक हो जाएगी। दूसरी मेडिसिन है आपकी सेंगुइनरिया। सेंगुइनरिया भी वेट कफ की ही मेडिसिन है। अगर उसका जो एक्सपेक्टोरेशन है, जो म्यूकस है, थोड़ा रस्टी कलर है, यानी रस्ट का मतलब होता है जंग, थोड़ा सा ब्राउनिश कलर का अगर एक्सपेक्टोरेशन है, ब्राउनिश कलर का अगर बलगम निकल रहा है, देन सेंगुइनरिया अच्छी मेडिसिन है। सेंगुइनरिया उस समय देनी चाहिए। तीसरी मेडिसिन है एंटीमोनियम टार्ट। एंटीमोनियम टार्ट जो मेडिसिन है, इस फॉर द रेटलिंग साउंड ऑफ द म्यूकस। जब बच्चे की छाती में, कई बार आपने देखा होगा, गड़गड़ की आवाज़ आती है, रेटलिंग साउंड आती है छाती में, हमेशा से लगता है छाती कुछ भरी भरी सी है। लेकिन जब बच्चा खांसता है तो उसके गले से कुछ भी बाहर नहीं आता, ठीक है, बहुत बाहर नहीं आता। उस कंडीशन में एंटीमोनियम टार्ट मेडिसिन देनी चाहिए। जितने में चिपका हुआ बलगम होता है, वो अपने आप बाहर निकलने लगता है बच्चे के, या तो अंदर ही रिजॉल्व हो जाता है, ठीक है। तो एंटीमोनियम टार्ट उस कंडीशन में एंटीमोनियम 30 दो ड्रॉप दिन में 3 से 4 बार दीजिए। नेक्स्ट मेडिसिन है एपिका। एपिकोना जो मेडिसिन है, उसका पिक्यूलर सिम्टम ये होता है कि गीली खांसी है, यानी बलगम तो है ही छाती में, और साथ में हमेशा उसे वॉमिटिंग फीलिंग होती है। कुछ भी खाया, मदर का दूध लिया, उसके बाद उसने सारा का सारा खांसी आई और सारा खाना निकल गया, यानी वॉमिटिंग हो गई, और हमेशा उसको लगता है खांसते खांसते वॉमिटिंग जैसी फील होने लगती है। उस कंडीशन में आप एपिकाक दीजिए। एपिकाक का चेस्ट पे बहुत अच्छा रोल है, और जितने भी उसको बलगम को अंदर ही रिजॉल्व कर देगा, अंदर ही स्टमक में ले जाएगा। नेक्स्ट, पांचवी जो मेडिसिन है काली बाइक्रोमियम। काली बाइक्रोमियम में भी क्या होता है, वेट कफ का ही है, लेकिन जो इसमें जो कफ बनता है, जो म्यूकस बनता है, वो गले में चिपक जाता है। जब बच्चा पेशेंट जब स्नीज आउट करने की कोशिश करता है, उस बलगम को निकालने की कोशिश करता है, तो वो उसे महसूस होता है कि गले में कुछ है, वो लेकिन चिपका हुआ है, जल्दी से निकल नहीं रहा है। या फिर नोज़ को भी जब स्नीज आउट करता है, तो जल्दी से म्यूकस बाहर नहीं आता, वो उसमें कहीं ना कहीं चिपकता है, यानी चिपचिपा अगर म्यूकस है, तो काली बाइक्रोमियम बहुत अच्छी मेडिसिन है। और साथ में अगर नोज़ ब्लॉक की कंडीशन है, रात में बच्चा सो रहा है, मुंह खोल के सो रहा है, नोज़ ब्लॉक हो जा रही है, इतना म्यूकस है, तो उस कंडीशन में काली बाइक्रोमियम ज़रूर दीजिए। और रात में डोज काली बाइक्रोमियम 30 रात में ही 10 मिनट में 2-3 बार रिपीट कर दीजिए। बच्चा बड़े आराम से सोएगा, उसकी नोज़ ब्लॉक खुल जाएगी। नेक्स्ट मेडिसिन है स्ट्रिक्टा पुल्मोनरिया। स्ट्रिक्टा पुल्मोनरिया भी कफ की अच्छी मेडिसिन है। इसका पिक्युलर सिम्टम होता है पियोस नोजल ड्रिपिंग्स, यानी उसमें कफ बन रहा है, उसके गले में, नोज़ में कफ बन रहा है, और उसको हमेशा लगता है कि जो म्यूकस है, जो नोज़ से पीछे मेरे गले में गिर रहा है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ये ऐसे ही नॉर्मली नहीं पता चलेगा, लेकिन जिसको ये सिम्टम होगा, वो अपने आप पहचान जाएगा, और वो समझ जाएगा कि ये जनरली सब में नहीं होती है पोस्ट नज़ल ड्रिपिंग, यानी हमेशा लगातार उसको लगता है कि नोज़ से पीछे गले में कुछ गिर रहा है, गले में कुछ म्यूकस जैसा गिर रहा है। तो उस कंडीशन में स्ट्रिक्टा पुल्मोनरी बड़ी अच्छी मेडिसिन होती है, वो बहुत अच्छा काम करती है। स्ट्रिक्टा पुल्मोनरी 30 दो से 4 बूंदें दिन में 2-3 बार लीजिए, आपका खांसी ठीक हो जाएगी। नेक्स्ट मेडिसिन है आपकी कॉस्टिकम। कॉस्टिकम की जो खांसी है, शुरुआती खांसी होती है, और कहीं ना कहीं थोड़ी सी ड्राई भी होती है, म्यूकस भी हो सकता है इसमें, लेकिन इसके साथ वो हमेशा कॉस्टिकम की जो मेडिसिन है ना, गले को अफेक्ट करती है। गले में हॉरशनेस हो जाती है, जो लेमन लैंग्वेज में कहते हैं गला बैठ गया है, हॉरशनेस है, गले से आवाज़ नहीं निकल रही है, उस समय कॉस्टिकम 30 दीजिए। कॉस्टिकम 10 साल से बड़ा है तो कॉस्टिकम 200 भी दीजिए। कॉस्टिकम का एक और स्पीकुलर सिम्टम है, अगर वो खांस रहा है, खांसने के साथ अगर थोड़ी सी उसकी यूरिन पास हो जा रही है, थोड़ी सी पेशाब निकल जा रही है, तो
तो तो उस कंडीशन में कॉस्टिकम बहुत अच्छी मेडिसिन होती है। उस समय आप कॉस्टिकम 30 दीजिए। नेक्स्ट मेडिसिन और लास्ट मेडिसिन इज क्यूप्रम मेटालिकम। क्यूप्रम मेटालिकम भी बहुत पैरेक्समल कफ होता है, बहुत बहुत ज़्यादा खांसी होती है, मेटालिक साउंड होता है, धातु जैसी आवाज़ आती है, मतलब ड्राई ही है इसमें। उसकी खांसी में एक पिकेलर होता है कि वो जो ठंडा पानी पीता है तो उसे आराम मिलता है। ठीक है, तो क्यूप्रम जब वो ठंडा पानी पिएगा तो उसे आराम मिलेगा। ये सारी दिस इज़ ऑल अबाउट वेट कफ। मैंने मेडिसिन बताई आपको आपको नेट्रम कार बताई जिसका ग्रीनिश एक्सपेक्टोरेशन था। उसके बाद मैंने आपको मैंने सेंगुइनरी बताई, रस्टी कलर यानी थोड़ा सा ब्राउनिश एक्सपेक्टोरेशन है। एंटीमोनियम टार्ट बताई जिसमें रेटलिंग साउंड है, गड़गड़ाहट सी छाती में है। एपिकाक बताई जिसके टेंडेंसी में से वॉमिटिंग और नोजिया जैसी होती है। काली बाई बताई जिसका डिस्चार्ज बिल्कुल स्टिकी होता है, गले में चिपक जाता है, निकलता नहीं है। और नोज ब्लॉक की कंडीशन काली बाई में होती है। उसके बाद मैंने आपको बताया है स्ट्रिक्टा पल्मोनरी कंडीशन है, पोस्ट नेजल ड्रिपिंग होती है। हमेशा उसे लगता है कि मेरे नोज़ से पीछे की तरफ, बेस की तरफ से गले में कुछ गिर रहा है। उसके बाद मैंने आपको बताया कॉस्टिकम में हमेशा गले में दर्द, गले में हल्का सा हॉर्शनेस, गला बैठ गया है, गले की गले से आवाज़ नहीं आ रही है, वो कंडीशन में कॉस्टिकम होती है। और कॉस्टिकम के साथ सिम्टम ये भी है कि जब वो खांसी करेगा साथ में यूरिन थोड़ी सी पास हो जाएगी। ठीक है, तो कॉस्टिकम दीजिए। क्यूप्रम मेटालिकम भी है, मेटालिक साउंड होती है कफ की, ये ड्राई भी हो सकता है, थोड़ा वेट भी हो सकता है। और साथ इसका पिकुलर सिम्टम ये है कि वो जब पानी, उसको ठंडे पानी से उसकी खांसी में आराम मिलेगा। तो फ्रेंड्स इज़ ऑल अबाउट द वेट कफ। मेरा वीडियो कैसा लगा प्लीज़ लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिए। थैंक यू सो मच।